बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय लवली फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? मैं हूं ज़ीशान शम्स और आप देख रहे हैं पाक विज मलेशियन फूड यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूं चिकन की एक यूनिक रेसिपी, वो भी रेस्टोरेंट स्टाइल, जिसका नाम है चिकन रारा, जो बनाने में थोड़ा डिफरेंट है लेकिन खाने में बहुत ही ज्यादा मजेदार और टेस्टी है। और रेस्टोरेंट स्टाइल बनाने के लिए आप वीडियो को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें तो इंशाल्लाह बहुत ही ज्यादा मजेदार बनेगा आपका चिकन रारा। तो वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए देखते हैं रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन रारा बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए और कैसे बनता है। यहाँ पे मैंने लिया चिकन 1 kg, इसको अच्छे से धो लिया मैंने। सबसे पहले इसको मैरिनेट करेंगे। इसके लिए ऐड करेंगे 1 टीस्पून नमक, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साथ ही ऐड करेंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, 1 टेबलस्पून चिली पाउडर, 1 टेबलस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर। साथ ही ऐड करेंगे 4 टेबलस्पून दही। वेट के हिसाब से तकरीबन 50 ग्राम दही है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दही आपका ज्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, चिकन मैरिनेट करने से इसका जायका डबल हो जाएगा। मिक्स करने के बाद कम से कम 30 से 40 मिनट तक इसको मैरिनेशन के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पे कढ़ाई में ऐड करेंगे ऑयल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इतना ऑयल ऐड करें कि आपका तड़का अच्छे से पक जाए। जब ऑयल थोड़ा सा हीट हो जाए, इसमें ऐड करेंगे तेज पत्ता। साथ ही ऐड करेंगे दारचीनी, 3 से 4 लौंग ऐड करेंगे, 3 हरी इलायची। मीडियम फ्लेम पे इसको आराम से तिड़कने दें ताकि इनका फ्लेवर अच्छे से रिलीज हो जाए। अभी ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून जीरा। साथ ही ऐड करेंगे 3 टेबलस्पून चॉप लहसुन। लहसुन को थोड़ी देर पका लेंगे। बिल्कुल इतना ही पकाएंगे, ज्यादा ब्राउन नहीं करना। यहाँ मैंने एक बड़े साइज के प्याज को अच्छे से चॉप कर लिया, वो ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाह। लहसुन को हमने इसलिए ज्यादा नहीं पकाया, जब तक प्याज पकेगा लहसुन भी साथ में पक जाएगा। अभी ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। नमक डालने से प्याज जल्दी पक जाता है। इसको मिक्स कर लेंगे। अभी फ्लेम हाई कर देंगे और प्याज को पकाएंगे जब तक इसका हल्का सा गोल्डन कलर नहीं आ जाता। जब इस तरह हल्का सा गोल्डन कलर आ जाए, इस स्टेज पे आके लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे 2 टेबलस्पून। इसे मिक्स कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे लहसुन अदरक के पेस्ट को अच्छे से पका लेंगे। लहसुन अदरक के पेस्ट को हाई फ्लेम पे नहीं पकाना चाहिए, नहीं तो जल जाता है और खाने में कड़वा सा फ्लेवर आ जाता है। यहाँ पे लहसुन अदरक का पेस्ट भी अच्छे से पक चुका है। अभी ऐड करेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून कश्मीरी चिली पाउडर। इनको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। इनको ज़्यादा नहीं पकाना, नहीं तो एकदम जल जाएंगे। मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैंने 4 बड़े साइज टमाटरों को अच्छे से पेस्ट बना लिया, वो ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इनको जल्दी से मिक्स कर लेंगे ताकि प्याज का कुकिंग प्रोसेस भी रुक जाए और मसाले भी ना जलें। अभी टमाटरों को अच्छे से पकाएंगे जब तक ऑयल नहीं छोड़ते। टमाटरों का खट्टापन तब खत्म होता है जब टमाटर अच्छे से पक जाते हैं। अब देख सकते हैं टमाटरों का पानी काफ़ी हद तक ड्राई हो गया। इसको मज़ीद ड्राई करेंगे और अच्छे से पका लेंगे। यहाँ पे टमाटर हमारे अच्छे से पक गए, ग्रेवी बिल्कुल दानेदार हो गई है। अभी ऐड करेंगे चिकन जो हमने मैरिनेट किया था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साथ ही जो बोल में मसाले चिपके हुए हैं उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके वो भी ऐड कर देंगे। इसको मिक्स कर लेंगे। अभी मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसको अच्छे से भूनेंगे ताकि दही और मसाले अच्छे से पक जाएं और ग्रेवी ऑयल छोड़ दे। भी कोई भी रेसिपी बनाए, उसके मसाले, उसकी ग्रेवी अच्छे से भुने, तब भी फ्लेवर अच्छा आता है। इसको बीच बीच में हिलाते जाएं ताकि नीचे से जले नहीं। ग्रेवी काफ़ी हद तक थिक होना शुरू हो गई है। इसको मज़ीद भूनेंगे।
ग्रेवी ने ऑयल छोड़ना शुरू कर दिया। तकरीबन हमने 10 से 12 मिनट तक इसको भूनना है। इस स्टेज पे आके यहाँ पे मैंने लिया 300 ग्राम चिकन कीमा। अगर आपके पास चिकन कीमा नहीं है तो आप बोनलेस चिकन को ग्राइंडर में डाल के थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको ग्राइंड कर लेंगे तो आपका चिकन कीमा रेडी हो जाएगा। अभी चिकन कीमा थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे। पहले 2 टेबलस्पून ऐड करेंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर हम कीमा एक बार में ऐड करेंगे तो वो बड़े बड़े पीस बन जाएंगे, कीमा नहीं रहेगा। तो हमें कीमा चाहिए, बड़े बड़े पीसेस नहीं चाहिए, इसलिए स्टेप बाय स्टेप ऐड करेंगे। यहाँ पे फ्लेम मीडियम रखेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद फिर से कीमा ऐड करेंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऐसे ही स्टेप बाय स्टेप थोड़ा थोड़ा कीमा ऐड करके इसको मिक्स करते जाएंगे। अभी चिकन कीमे को भी 3 से 4 मिनट तक अच्छे से भून लेंगे ताकि चिकन कीमे की जो कच्चेपन की स्मेल है वो खत्म हो जाए। तीन से 4 मिनट भूनने के बाद आप देख सकते हैं ग्रेवी काफ़ी हद तक थिक हो गई है। अभी ऐड करेंगे थोड़ा सा गर्म पानी, क्योंकि इसे 10 से 15 मिनट तक मज़ीद कुक करेंगे। जब भी आप ग्रेवी में पानी डालें तो गर्म पानी डालें, इससे कुकिंग प्रोसेस रुकता नहीं और चिकन हार्ड नहीं होता। अभी इसे ऊपर से कवर कर देंगे और 10 से 15 मिनट तक लो फ्लेम पे इसको कुक करेंगे। आफ्टर 15 मिनट इसको मिक्स करेंगे। अभी ऐड करेंगे 3 से 4 ग्रीन चिली स्लाइसेस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साथ ही ऐड करेंगे थोड़ा सा गरम मसाला। अभी ऐड करेंगे चॉप धनिया। इसको मिक्स कर लेंगे और 1 से 2 मिनट तक मज़ीद भून लेंगे। इसकी ग्रेवी इससे ज़्यादा थिक नहीं करें। माशाल्लाह चिकन रारा इज़ रेडी नाउ। माशाल्लाह खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार, इसकी ग्रेवी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आप ज़रूर ट्राई करें रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन रारा। अगर चिकन रारा की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें, हमें दुआ में याद रखें। अपने भाई को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।